हेलो फ्रेंड, आज जानेंगे इंस्टाग्राम पर कोई रील्स वीडियो आप देख रहे हैं, आपको वीडियो पसंद आ रहा है, पसंद आने में फ्रेंड गैलरी में सेव करना चाहते हैं। सेव करने में फ्रेंड उसके फ्रेंड गैलरी में तो वीडियो सेव हो जाता है। सेव होने में फ्रेंड जब आप गैलरी में जाते हैं, उस वीडियो को प्ले करते हैं, प्ले करने फ्रेंड उस वीडियो तो प्ले हो जाता है फ्रेंड, उसका फ्रेंड उस वीडियो का आवाज़ नहीं बजता है। उसका फ्रेंड इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व करना चाहते हैं, वीडियो को लास्ट तक बने रहें। तो फ्रेंड मैं कोई रील्स वीडियो आपको डाउनलोड करना चाहते हैं, या शेयर वाला ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। क्लिक करना देखने को मिलेगा ऐड रील टू योर स्टोरी। फ्रेंड इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर देखिए कुछ इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओपन में फ्रेंड यहाँ पर वीडियो को थोड़ा सा आपको जूम कर लेना है। जूम करने फ्रेंड यहाँ पर एक चीज़ आपको और ध्यान देना है, यहाँ पर देखने को मिलेगा आवाज़ यहाँ पर ऑफ है। जब फ्रेंड वीडियो आप गैलरी में सेव करेंगे तो यहाँ आवाज़ को ऑन कर लेना है। जब ऑन करके वीडियो को गैलरी में सेव करेंगे तब वीडियो जब सेव होगा फ्रेंड आवाज़ के साथ आपको गैलरी में सेव होगा। और फ्रेंड इसके ज़रिए किसी का वीडियो आप डाउनलोड करेंगे तो गाने के साथ आपको सुनने को मिलेगा। और फ्रेंड वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करना चाहिए, सब्सक्राइब जरूर।